अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, खदीजतुल कुबर वेलफेयर ट्रस्ट की टीम सख्त गर्मी में पहाड़ी इलाके में सफ़र करते हुए बलूचिस्तान के इलाके ड्राई में सैलाब से मुतासरीन अवाम की मदद के लिए यहाँ तक पहुँची है, जिसमें उनको वाटर प्रूफ टेंट, आटा, राशन, पानी और भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ इनको प्रोवाइड की जा रही हैं। लेकिन इन लोगों को मज़ीद फूड्स, क्लॉथ्स, शेल्टर्स, वाटर प्रूफ टेंट्स और ख़ासकर असरी और दीनी तलीम की बहुत ही ज़्यादा कमी है। तो बराए मेहरबानी खालिस अल्लाह की रज़ा की खातिर खदीजतुल कुबरा वेलफेयर ट्रस्ट को फंड्स कंट्रीब्यूशन दें, ताकि इन लोगों की बाकी ज़रूरियात को भी पूरा किया जा सके, ख़ासकर इनकी दीनी और तलीमी ज़रूरियात को पूरा किया जा सके, ताकि ये लोग भी आगे बढ़कर दीन और मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डाल सके। जज़ाकुमुल्लाह, मास्सलाम।